तो उत्तराखंड में भी डिस्पैच कर रहे हैं यहाँ पर अपना स्पॉट वेल्डिंग किट, बहुत ज़्यादा तगड़ा और बहुत ज़्यादा डिमांडेड किट है यहाँ पर अपना डिस्प्ले वाला किट रहेगा ये। इसमें आप जो भी आपको चेंज करना आप कर सकते हो आराम से। ये अपना किट हो गया एक पीस। अब देख लो इसके साथ इसका जो प्रो वगैरह रहता है सब कुछ दिया हुआ रहता है इस प्लास्टिक में। यहाँ पर अपना स्पॉट वेल्डिंग किट हो गया एक पीस, और उसके साथ यहाँ पर 32-40 15 वाला सेल है। आयर और बाकी सब चीज़ इसका सब वीडियो में बताते ही रहते हैं, फिर भी आपको बता दे रहे हैं 1.3 से 1.5 इसका आयर निकलेगा, और यहाँ पर 15 निकल जाएगा इस सेल से। ईवी ग्रेड वाला सेल रहेगा यहाँ पर इन टोटल में 8 पीस सेल, और यहाँ पर अपना स्पॉट वेल्डिंग किट एक पीस। सबका सब माल दे रहा है उत्तराखंड। अगर आपको भी ऑर्डर करना है नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है, फटाफट सेकंड में ऑर्डर प्लेस करो।